हेलो, ये अभी हम बना रही है चिकन। फिर देखो ये इधर ये आदमी बना रही है। ये आदमी तुम लोग देख सकते हो वीडियो में। फिर ये प्याज दिया है, प्याज और क्या दिया, मिर्ची, प्याज मिर्ची और कुछ दिया है, हमको नहीं पता इतना। ये अभी पक रही है, तुम देख सकते हो। क्या बोलूं, देखो अभी ये बनाना हो गया। ये अभी नहीं हुआ, ये बनाना हो गया। फिर ये वाला उधर जाएगा कढ़ाई में, ये चिकन। फिर ये अभी